देखिए आप लोगों के सामने 7 ग्रुप हैं। सातों ग्रुपों ने अपने अपने जो जानवर चयन किए थे इन्होंने, जो इनको सिंबॉलिक तौर पे इन्होंने बनाया है। तो एक लोगों ने चीता, गौरी, खरगोश, वनराज, हाथी, अश्व और श्वान, कुत्ता, इतने लोगों ने चीज़ें बनाई हैं। अच्छा, अब यहाँ ये चीज़ देखना है, ध्वनि की पहचान। ध्वनि की पहचान कराना है हम लोगों को। तो जैसे पहले पर चीता है, ये मुस्कुराहट बता रहा है कि बंदा समझ गया है कि उसके साथ क्या होने वाला है। ठीक है, तो ध्वनि की पहचान में अब हम लोग केवल हंस सकते हैं सुनने के बाद। तो जो टोपी लगाए चीता जी हैं, चीता जी, चीता कैसे बोलता है? हाँ, मारता है। मारिए मारिए। हाँ हाँ, बताइए। सुनिए सुनिए सुनिए। हाँ, नहीं नहीं, रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए मैडम, मैडम। हाँ, रुकिए, देखिए चीता आवाज कर रहा है। वाह भाई वाह। देखिए, बातें ना करें। देखिए चीता इतना तेज दहाड़ा कि आप लोग डर गए। कितने लोगों को सुनाई दिया चीता की दहाड़? इनके ग्रुप वालों को सुनाई दिया। एक बार और सुना दीजिए जरा सा। एक बार और, एक बार। तो ये हो गया चीता, ठीक है ना। अगला है अब ध्वनि पहचान में गाय कैसे बोलती है? हर कोई भौं। अरे गाय, पहले गाय रंभा रही है, गाय बुला रही है। हाँ, गाय कैसे बोलती है? अच्छा, ये बताइए कितने लोगों ने भौं करके सुना है? हाँ, एक कह रही भौं बोलता है। हाँ हाँ, आप मदद कर दीजिए। हाँ, कैसे बोलते हैं? चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। अब खरगोश सोच रहा है, यार मैंने तो कभी आवाज़ ही नहीं सुनी, अब क्या होगा? चलिए भैया, खरगोश, खरगोश की आवाज़। हाँ, देखिए कितना बढ़िया उन्होंने बताया। दौड़ के जाइए, बैठ जाइए अपनी जगह। तो खरगोश की आवाज़ कैसे हो सकती है? खरगोश की आवाज़ चूहे की आवाज़ जैसे चूं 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 करता है, उसकी आवाज़ वैसी ही होती है, चकलिंग टाइप की। तो खरगोश की आवाज़ जरा निकाल के बताएं। हाँ, ये देखिए देखिए, बताया इन्होंने। चलिए, अब आते हैं वनराज जी के पास। मौसम बना रहे, मौसम। हाँ हाँ सर, एक बार ट्राई करिए सर। रुक जाइए। अरे बहुत बढ़िया, जोरदार तालियां हो जाए इनके लिए। अब हमारे यहाँ, हाँ जी, हाँ हाथी बनाना। तो देखिए, जो चीज़ें आसानी से हम लोग देख रहे हैं उनकी आवाज़ तुरंत निकाल रहे हैं, मगर जिन्होंने पहली बार किया होगा वो समझ रहे हैं कहाँ समस्या आ रही है। अश्व। ये भैया, ये हंस रहे थे कि आवाज़ निकाल रहे थे? पहले ये क्लियर करो। हाँ हाँ भैया, ही। चलिए, अब आते हैं। हाँ, चलिए, अब फाइनल चीज़ ये है, जब ये सातों जानवर एक साथ आ जाएं तो किस जानवर की आवाज़ ज़्यादा होगी, यही देखना है। अब आप लोग एक साथ आवाज़ निकालें। एक साथ, एक साथ। तो हाथी जबर पड़ गया भाई, हाथी जबर है। तो जोरदार तालियां हाथी के लिए। तो ये था ध्वनि पहचान। खेल खेल में बच्चों को ध्वनि के माध्यम से जानवरों की पहचान कराई जा सकती है। इसी तरीके से आप पंछियों के लिए भी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः आ सकते हैं आप।